honor as we have Honorable Chief Minister Odisha, Shri Naveen Patnaik Ji, Honorable Union Minister Health and Family Welfare, Shri Mansukh Mandaviya Ji doing the honor of unveiling the plaque and officially inaugurating Sri Jagannath Medical College Puri. Everyone, please give a big round of applause. A historic day for every Odia, for people of Puri, as true nationalists, two very strong leaders are together to inaugurate Sri Jagannath Medical College. We thank Honorable Chief Minister Odisha and Honorable Union Minister Health and Family Welfare for doing the honors. Thank you, sir. Thank you very much. There's a short audiovisual that'll tell us more about how important this medical college is going to be for Odisha and India in future. Can we have a look at the AV, please? कलेजटी 2020 प्रतिष्ठित होता पाने कोविड सकाशे टी डेरी आसी पारे एवं आम 100 पिलापाई परमिशन एनएमसी दे सारा पिला 100 जनकर एवं एडमिशन रो प्रक्रिया चली 11 तारीख सोमवार दिन ठूँ क्लास आरंभ हम ओडिशावासी तथा पूरीवासी अनेक दिन इच्छा अभिलाष एवं पूर्ण हो फर्स्ट टाइम 9th क्लास भाभी गोटे डॉक्टर हेबी बोली सेतबड़ ही प्लान थला जे पुरी रे गोटे मेडिकल कॉलेज हम आउ घर भी ए समगरा गाँ जो कलेजटा होती तो मु फर्स्ट सब बेले जिते जाए मु भाबे जे जदि एटा मो पढ़ा भितर हो जाता बहुत खुश लगता है घर रही पढ़ती MBBS जोटा बहुत कम लोग पाती चान्स तो एंड फाइनली ठाकुर इच्छा भी ए वर्ष फर्स्ट टाइम आरंभ हो आउ मो घर बहुत पाख सो मु बहुत खुश अनुभव कर आशीर्वाद रु वर्ष ये पढ़ू आज्ञा मेडिकल कॉलेज है आम स्थानीय बासिंदा लोक कि ये अंचल लोक टी के उपकृत हे कटक भुवनेश्वर जीप जो बहुत असुविधा घटूला ये टी सुविधा पाइब गत वर्ष आम मानकर जो दाबी थी जे आम अंचल गोटे हॉस्पिटल हो एमती हॉस्पिटल हो जहाँ कि आम सब प्रकार सुविधा पाई हेलो एवरीवन मेरा नाम रॉबिन है और मैंने ऑल इंडिया कोटा से श्री जगन्नाथ मेडिकल कॉलेज एंड हॉस्पिटल में एडमिशन लिया है इट विल नॉट ओनली बेनिफिट द लोकल पीपल बट एज अ टूरिस्ट एज अ होल With the blessings of Lord Jagannath, finally the long-awaited dream of the citizens of Puri has come true. Jagannath Medical College at Puri Baligwali. This has been made possible by the combined effort of both central and state government. The hospital work is also moving very fast forward and will be completed very soon. The citizens of Puri are thankful to both central and state government. Jai Jagannath. The audiovisual says it all. Puri is a holy land where millions of people come to pray and heal, and now it has its own medical college that will produce doctors of future who will have the same healing touch. Along with all other dignitaries, we have the first batch of Sri Jagannath Medical College with us, feeling really proud to have special dignitaries. May I request all of them to give a big round of applause to Honorable Chief Minister Odisha, Shri Naveen Patnaik, and Honorable Union Minister Health and Family Welfare, Shri Mansukh Mandaviya Ji, for their collaboration to make this day possible, where Puri has its own medical college, Sri Jagannath Medical College. The students will be honored to interact with the dignitaries. I'll take this opportunity to invite Shri Sambit Nayak to please join us here and share his views to Honorable Union Minister Health and Family Welfare. Sambit. Sambit.
सभागार में मौजूद सभी अधिकारियों को मेरा सादर नमस्कार। मैं विश्व प्रसिद्ध ऐतिह्यधाम जगन्नाथ पुरी का बासिंदा हूँ। कठोर परिश्रम के बाद प्रभु श्री जगन्नाथ के अपार करुणा और कृपा से मैंने श्री जगन्नाथ महाविद्यालय एवं चिकित्सालय पुरी में दाखिला पाया है। मेरे पिताजी उड़ीसा पुलिस में ASI थे। उनके गुजर जाने के बाद मेरी माँ ने सिंगल हैंडेडली मुझे बहुत ही अच्छी तरीके से परवरिश किया है। वहीं से ठान लिया था कि मैं एक डॉक्टर, फ्यूचर में एक डॉक्टर ज़रूर बनूंगा। इसलिए मेरे माताजी ने कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। उन्होंने मुझे 10th में सरस्वती शिशु विद्या मंदिर घोड़ा बाजार पुरी में दाखिला किया था। उसके बाद मैंने अपने प्लस टू के लिए BJV कॉलेज भुवनेश्वर में दाखिला लिया था। NEET 2021 क्वालिफाई करने के बाद मैं अपना पसंदीदा महाविद्यालय श्री जगन्नाथ भेषज महाविद्यालय में चिकित्सालय में दाखिला पाया हूँ। इसलिए मेरी माँ और सभी परिवार वर्ग बहुत ही खुश है। यहाँ पे आने के बाद अपने कॉलेज को मैं बहुत भी प्यार करने लगा हूँ, क्योंकि यहाँ की कैंपस, एकेडमिक फैसिलिटी, प्लेग्राउंड और हॉस्टल सभी कुछ बहुत ही अच्छा है। उससे भी ज़्यादा हमारे डीन मैडम, सुपरिंटेंडेंट सर, सभी प्रोफेसर्स, असिस्टेंट प्रोफेसर्स, एडिशनल प्रोफेसर्स एंड ट्यूटर्स और स्टाफ मेंबर्स बहुत ही सपोर्टिव है हमारे लिए। मैं बहुत ही उत्सुक हूँ कि मैं अगले 5 साल तक अपने इस MBBS की जर्नी को बहुत ही यादगार बनाने वाला हूँ। जय जगन्नाथ, शुभ संध्या, थैंक यू। थैंक यू वेरी मच संबित, आपकी ये कहानी बहुत सारे युवाओं को प्रेरित करेगी कि वो भी कड़ी मेहनत करें और अपना और अपने परिवार का जो सपना है उनको डॉक्टर बनाने का, उसे वो पूरा करें। धन्यवाद। मैं रिक्वेस्ट प्रगति मीना फ्रॉम राजस्थान, येट अनदर प्राउड स्टूडेंट ऑफ जगन्नाथ मेडिकल कॉलेज, टू शेयर हर स्टोरी विद अस। गुड इवनिंग एवरीवन, मायसेल्फ प्रगति मीना, आई एम फ्रॉम राजस्थान। माय फादर्स नेम इज डॉक्टर नमो नारायण मीना एंड ही ड्रीम टू बी मायसेल्फ टू बी MBBS फ्रॉम SGMCH मेडिकल कॉलेज, बिकॉज द प्लेस इज वेरी ब्यूटिफुल एंड पीसफुल एंड बिकॉज ऑफ जगन्नाथ मर्सी। And thankful to Union Health Minister Shri Mansukh Mandaviya and Chief Minister Naveen Patnaik ji to provide us such a beautiful infrastructure and to fulfill our dreams. Thank you. Thank you, Pragati. It's a rare opportunity for the students to have an interaction with Honorable Union Minister Health and Family Welfare. मैं मानविया जी से भी अनुरोध करूंगी, अगर वो हमारे स्टूडेंट से कुछ जानना चाहें, कुछ पूछना चाहें, तो वो पूछ सकते हैं। विल बी रियली ऑनर्ड। मैं आई रिक्वेस्ट सिद्धार्थ रंजन साहू टू प्लीज जॉइन अस हियर एंड हैव अ स्मॉल इंटरेक्शन विद ऑनरेबल यूनियन मिनिस्टर। जी नमस्ते। नमस्ते सर, मेरी आवाज पहुंच रही है? यस सर। धन्यवाद। सबसे पहले तो मैं जगन्नाथ मेडिकल कॉलेज के इनॉग्रेशन के अवसर पर माननीय मुख्यमंत्री जी उपस्थित रहे हैं उसका अभिनंदन करता हूँ। साथ में जो स्टूडेंट संबित ने अपना दाखिला लिया है और प्रगति ने अपना दाखिला लिया है और सिद्धार्थ रंजन साहू ने अपना दाखिला लिया है, आप तीनों बच्चों को मैं हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। और जब संबित बात कर रहा था कि उसकी माता की इच्छा थी उसका पिता का देहांत के बाद कि मुझे डॉक्टर बनना है और माता जी की भी इच्छा थी कि मेरा बेटा डॉक्टर बने, संबित आप मुझे बताओ, आपने तो इस हमारे हम बाहर के उड़ीसा से गुजरात के लोग हैं तो जगन्नाथपुरी का हमारे मन में बहुत महत्व होता है। हाँ, जगन्नाथपुरी में आना, दर्शन करना और जगन्नाथपुरी का जगन्नाथ मंदिर का प्रसाद लेना, ये हमारे लिए बहुत गौरव की बात होती है। और आप ऐसी पवित्र धरती पर मेडिकल स्टूडेंट के रूप में दाखिला लिया है, आपको कैसा लगता है, आप डॉक्टर बन के क्या करना चाहते हो? सर, मैं अपने आप को ह्यूमन मैनकाइंड के सर्विस में नियोजित करना चाहता हूँ। अच्छा, आप यहाँ डॉक्टर बनेंगे और
आपके माननीय मुख्यमंत्री जी और देश के प्रधानमंत्री जी गरीब लोगों के बारे में बात करते हैं कि हमें गरीबों का उत्थान करना है और हेल्थ को एक्सेसिबल बनाना है, तो अब डॉक्टर बन के हेल्थ को एक्सेस करने के लिए क्या कंट्रीब्यूट करेंगे? जो भी सर हमारे राज्य सरकार के फैसिलिटीज होंगे उसको मैं गरीब लोगों के पास पहुंचाने के लिए बहुत ही प्रयास करूंगा, और अगर मैं पहुंचा पाया तो उसमें मैं बहुत खुश हूँ। और आपको डॉक्टर बनने के बाद कहेंगे कि आपको गांव में एक जॉब करने के लिए डॉक्टर के रूप में जाना है, सर्विस करने के लिए, तो आप जाएंगे? हाँ सर, जरूर जाऊंगा। प्रगति, आप बताओ मुझे कि आप डॉक्टर बन जाएगी और डॉक्टर बनने के बाद आपको कहेंगे कि आपको सिटी में नहीं रहना है, गांव में जाना है और गरीब लोगों की सेवा करना है, तो आप क्या करोगी? सर मैं करूंगी, बिकॉज आई एम ऑलरेडी फ्रॉम माय विलेज। आई एम ऑलरेडी फ्रॉम माय विलेज एंड मैं करने के लिए तैयार हूँ। यह सब गांव में जाने के लिए तैयार हो? यस सर। आप युवा लोगों ने मोदी जी के बारे में, या तो मोदी जी बार बार कहते हैं कि नया भारत का निर्माण करना है, न्यू इंडिया, तो न्यू इंडिया के रूप में सिद्धार्थ आप मुझे बताओ मोदी जी के सपनों का न्यू इंडिया में आपकी भूमिका क्या होगी? सर ये नया भारत में देश की सारी जनता जैसे मतलब कम मूल्य में स्वास्थ्य सेवा पा सकते हैं, उसकी हम ज़रूर देखभाल करेंगे और जितने लोगों तक हम सेवा पहुंचा सकते हैं उतना हम मेहनत करेंगे। माननीय मोदी जी का सपना है, आपने बहुत सही कहा कि हेल्थ अफोर्डेबल भी होनी चाहिए, हेल्थ एक्सेसिबल भी होनी चाहिए। अफोर्डेबल और एक्सेसिबल हेल्थ बने उसके लिए एक डॉक्टर के रूप में हमारी जिम्मेवारी बने कि हमें जहां भी दायित्व मिले, दूर सुदूर गांव में जाके हम दद्दी नारायण की सेवा करें। आप गवर्नमेंट डॉक्टर हो तो गवर्नमेंट डॉक्टर के रूप में आपको सैलरी मिलेगी, और आप प्राइवेट प्रैक्टिस करेंगे तो आपको प्राइवेट प्रैक्टिस के रूप में भी पैसा मिलेगा, जिससे आपका गुजरान भी चलेगा और आपको हेल्थ को एक्सेस करने के लिए भी आपका कॉन्ट्रीब्यूशन रहेगा। और इस दृष्टि से मैं अपेक्षा करता हूँ कि आने वाले दिनों में जिस तरह से मोदी जी ने और राज्य सरकार ने मिलके आपके राज्य में कई नई मेडिकल कॉलेज चालू की है और कई नई मेडिकल कॉलेज आने वाले दिनों में चालू करने जा रहे हैं, ऐसी स्थिति में आप अच्छा एजुकेशन लो, अच्छा पढ़ो, डॉक्टर बनो और इस फैसिलिटी और सरकार की व्यवस्था का आप उपयोग करके उसके आपके लिए और राज्य के और राष्ट्र के लिए आपका कॉन्ट्रीब्यूशन बनी रहे। आपके सुंदरगढ़ में भी एक NTPC की हॉस्पिटल बनी है, वहाँ भी आपके लोगों को अवसर मिलेगा पढ़ने का, आपके स्टेट के युवाओं को भी अवसर मिलेगा। तालचर में भी एक कोल इंडिया ने 1,000 करोड़ रुपया खर्च करके एक हॉस्पिटल और मेडिकल कॉलेज बनाई है, वहाँ भी आपको अवसर मिलेगा, आपके आपके कलीग को अवसर मिलेगा। तो आज उड़ीसा में हेल्थ फैसिलिटी और उड़ीसा में मेडिकल कॉलेज, स्टूडेंट, मेडिकल सीटें बढ़ रही है, उसका भी फायदा उड़ीसा को मिलेगा। मैं अपेक्षा करता हूँ कि आपके राज्य में हेल्थ अफोर्डेबल हो, हेल्थ एक्सेसिबल हो, और माननीय मुख्यमंत्री जी यहाँ उपस्थित है, माननीय मुख्यमंत्री जी को मैं रिक्वेस्ट भी करूँगा कि और हेल्थ को आपने कई योजना चलाई है, अच्छी योजना चलाई है, हम उसको अप्रिसिएट करते हैं, लेकिन उसके साथ आप आयुष्मान भारत को जोड़ देंगे तो और सोना में सुगंध मिलेगी और अच्छा उड़ीसा के लोगों की सुविधा में भी बढ़ोतरी होगी और हमारी व्यवस्था भी अच्छी तरह से बनी रहेगी। आप सबको मेरे ओर से हार्दिक शुभकामनाएं, धन्यवाद। धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच ऑनरेबल यूनियन मिनिस्टर श्री मनसुख मांडविया जी। Your motivation and good words will go a long way in inspiring these young minds to dedicate themselves to service of human race.
Thank you. It is an absolutely special occasion for the students to have an interaction with the Honorable Chief Minister. It is the commitment of Government of Odisha and dream of Honorable Chief Minister that healthcare should be affordable to everyone and should reach every nook and corner of the state. May I request Tapa Prabha Mishra, Radha Vallabh Behra, Bhatta Hemram to please join us here and share their stories with the Honorable Chief Minister. Tapa Prabha Mishra. सभा में उपस्थित सभी माननीय अतिथियों को मेरा सादर नमस्कार। मेरा नाम तपप्रभा मिश्रा है और मैं पुरी के श्री जगन्नाथ मेडिकल कॉलेज एंड हॉस्पिटल के फर्स्ट बैच में एडमिशन ली हुई एक एमबीबीएस छात्रा हूं और मेरा घर इसी गांव में स्थित है जहां ये कॉलेज बनाया गया है। तो मेरे लिए ये बहुत बड़ी बात है कि मुझे अपने घर से रहकर एमबीबीएस पढ़ने का, एक अच्छा डॉक्टर बनने का और लोगों की सेवा करने का मौका मिलेगा। जब मैं 10th क्लास में थी तब इस कॉलेज का निर्माण आधा हुआ था और तब मैं यही सोचती थी कि अगर मेरे एमबीबीएस पढ़ने तक ये निर्माण पूरा हो जाए तो मुझे ये सौभाग्य मिले कि मैं इस कॉलेज में पढ़ पाऊँ। और भगवान श्री जगन्नाथ के आशीर्वाद से ऐसा आज हो भी पाया है। और मैं एक छात्रा होने के नाते और एक पूरी निवासी होने के नाते सभी छात्रों और सभी पूरी निवासियों की ओर से हमारे माननीय मुख्यमंत्री श्री नवीन पटनायक जी और हमारे माननीय केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया जी का तहे दिल से शुक्रिया करना चाहूँगी कि उनके प्रयासों के कारण आज मुझे यहाँ पढ़ने का मौका मिला है और लोगों की सेवा करने का मौका मिला है। धन्यवाद। Your parents and family must be very proud that you're going to be studying in a medical college which is just next to your village. I wish you all the best. Yes, sir. Thank you, Tapa Prabha. May I request Radha Vallabh Behra to please share his story with us. Thank you everyone present here and take my pronoun all elders. I am from Baliapal, Baleshwar, Odisha. मैं बचपन में एक गांव में गांव से गांव का गवर्नमेंट स्कूल जो उड़ीसा गवर्नमेंट के द्वारा कंट्रोल होता है, जो रन होता है, उसी से पढ़ा हूँ। और उसके बाद वही गवर्नमेंट थ्रू जो चलता है जूनियर कॉलेज, वही गवर्नमेंट कॉलेज से पढ़ा हूँ। उसके बाद मैंने नीट प्रिपेयर किया हूँ और नीट पाया हूँ। जो मैंने बचपन से पढ़ रहा था उसी एज से मैंने अपनी माँ बाप को वेरियस हेल्थ इशू से सफ़र होना, कंप्लेन करना बार बार कि ये पेन, ये ऐसा हो रहा है, तो देख के बड़ा हुआ था। और ये सिर्फ मेरा माता पिता का नहीं, हमारी गांव का हर मैक्सिमम फैमिली का सेम सिचुएशन ही है। और मैंने वेरी बिगनिंग एज में रियलाइज हो गया था कि मेरा जो सोसाइटी है उसको मेरे जैसे स्टूडेंट का एज ए डॉक्टर कितना नीडी है, बिकॉज बाहर से कोई वहाँ जाने वाला नहीं है। तो इसलिए मैंने वो एज से इंस्पायर हो डिसीजन ले लिया था कि मैंने डॉक्टर ही बन के रहूँगा। लेकिन उसके बाद जो प्लस टू के बाद बहुत प्रॉब्लम का फेस किया था जो प्रिपेरेशन के टाइम रिगार्डिंग, उसके बाद उड़ीसा गवर्नमेंट का एक ओपीटीसीएल होता है हमारी, वो गवर्नमेंट प्लान में भी मुझे प्राइवेट कोचिंग के लिए भी हेल्प मिला था, इसलिए आई वुड लाइक टू थैंक वेरी मच। उसके बाद मेरा ड्रीम फुलफिल हुआ जो बचपन का, और मैं आज यहाँ हूँ मेरे जैसा कितने बच्चा। इसलिए मैं गवर्नमेंट इन ये जो मिली सरकार से हुआ है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंड गवर्नमेंट ऑफ उड़ीसा को मैं अपना भारी जो थैंकफुलनेस जानना चाहता हूँ। थैंक यू एवरीवन। The government of Odisha has kept 15% reservation for students from government schools. I wish you the very best. Namaskar. Thank you, sir. Thank you, Radha Vallabh. May I request Bhatta Hemram to share his stories with us? Good evening, everyone. I am Bhatta Hemram from Mayurbhanj district. I belong to Santal tribal family. My parents are daily laborers. We are living in joint family and 8 brothers. My brothers are either farming or doing small business. I am the first student selected for medical profession in our GP.
I study in government school and got proper education and motivation. My brother inspired me to achieve it. I am selected through state government school quota, for which I thanks to state government. Thank you. I wish you the very best for your future. Namaskar. Thank you, sir. Thank you, Bhatta Hembram. Thank you, Honorable Chief Minister. Honorable Union Minister, Shri Mansukh Mandaviya, Honorable Minister, Honorable MP, first I would like to thank the Honorable Union Minister for participating in today's function. And also for all the help he's given us during the COVID period for our state. I would like the faculty, the students, and the teachers of this institute to make it into a great institution. The people of Puri are very happy today that a long dream is being fulfilled today to have their own medical college. Thank you, Namaskar, Jai Jagannath. Thank you very much, Honorable Chief Minister Shri Naveen Patnaik Ji, for those enlightening words. Indeed, a very special occasion, the collaboration between Government of India and Government of Odisha to ensure everyone in the nation gets good healthcare facility, and for the youngsters of the nation to get best ever medical training. We wish the entire team of Madam Dean Principal and all faculties and staff all the very best. We would like to thank Honorable Chief Minister Shri Naveen Patnaik Ji, Honorable Union Minister Shri Mansukh Mandaviya Ji, for their kind presence in making this Red Letter Day truly special and successful. We wish the first batch of Shri Jagannath Medical College all the very best. Meritorious they are, and this institution will give them the platform to become finest doctors of tomorrow. Thank you very much, Honorable Union Minister Shri Mansukh Mandaviya Ji. Thank you, Honorable Chief Minister Shri Naveen Patnaik Ji, for being here, making this occasion special and successful for all of us. From the Holy Land of Puri, this is Shulakna saying thank you to everyone for participating and making this occasion special. Thank you. Namaskar. Vande Utkala Janani.